अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, हेलो व्यूवर्स, हेलो टू माय फ्रेंड्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। तो व्यूवर्स, हर बार की तरह इस बार भी मैं आपके लिए अच्छी सी बहुत ही प्यारी सी सैंडल्स लेके आई हूँ। हील्स को शूज़ में हील्स डिज़ाइंस लेके आई हूँ। बहुत ही अमेजिंग से आइडियाज़ हैं, बहुत ही प्यारे हैं। आई होप आप लोगों को पसंद आएंगे। ब्यूटीफुल हील के साथ कोई शू डिज़ाइन है, कुछ राउंड टो में है, कुछ स्केयर टो में है, डिफरेंट स्टाइल है, कुछ बो स्टाइल में, कुछ सब स्ट्रिप्स डिज़ाइंस में है। ये देखिए, ब्राउन कलर हील के साथ स्ट्रिप्स के साथ है बो में। बहुत ही फैशनेबल एंड ट्रेंडी शूज़ हैं। आई होप आपको पसंद आएंगे। अगर व्यूअर्स आपको हमारे आइडियाज़, हमारी कलेक्शन पसंद आए तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, उससे हमारी वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच जाया करेंगी। व्यूअर्स, अगर आप हमारी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। बहुत ही स्टाइलिश एंड फैशनेबल शूज़ डिज़ाइन हैं। व्यूअर्स, हम आपके लिए बहुत ही बेहतरीन सी कलेक्शन लाते रहेंगे हर बार। अगर आपको हमारे चैनल पे कुछ और वैरायटी देखनी है, कुछ और डिज़ाइन देखने हैं तो आप हमें कमेंट में बताएं, हम आपके लिए वही डिज़ाइंस लाएंगे, वही वैरायटी लाएंगे। तो व्यूअर्स, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दूसरों का ख्याल रखें, हमारी वीडियो को लास्ट तक देखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।